आज करीब एक साल ड्यू टू लॉकडाउन ड्यू टू कोविड एडजन हुआ है, देख रहे हैं ना। उसके बाद से सब मैटर को ऐसा है 21 के बाद यहाँ पेज चालू ड्यू टू कोविड एडजन 26 साल को कोर्ट पार्टी आपसे उसके बाद कंप्लेन एडवोकेट बढ़िया है। अभी बात सारी नहीं है हाँ मैं तो आया हूँ, आप किधर? त्यांच्या गणेश
चलो बोलने का कल बड़ा ये विकायक हो गया। एक एक रन जिता दिया वो नहीं समझो नहीं तो वो भी कहते ये जब देखते हैं तो सब मैच हार जाती है। तुम पूरा मैच देखा नहीं आ रही। हाँ तो हारने वाली लास्ट में एक को इधर रख दी सब अरे वो तो बड़ा रन करना मुश्किल था। ये डाल रहे हैं लेकिन सर खेल रहे थे आराम से देख रहे थे। तुमको लगता है कि जब खड़े तो दो बार देखा था आपस में जिसका वाट लगाएंगे वो रहेगा जिसका वाट एक साथ ही मारे तुम उधर लगाना मैं इधर लगाऊंगा उधर लगा हर कोर्ट में लगाना होगा। पीछे पड़े पैसे कमाएंगे सर। चार आदमी दिखाएंगे टेंडरिंग के काम टेंडर देने का बनाएगा
आधे टाइम तो भी चलेगा। चलो हो गया। आ जाओ, क्या देख रहे हो? मैंने तुमको लगाया ही, वो क्या देख रहे हो? वो भाई 8 नंबर चालू हो चला तुमको लगाया ही, क्या देख रहे हो? तुमको लगाया ही, क्या देख रहे हो? मेरे मैटर 8 नंबर चालू है तो 20 नंबर हमारा नहीं यादव अपने सब सही बोल बन जाएगा। केस नंबर को याद है 11/2/19 के बाद से हमने यहाँ वो नमाज 11/2/19 के बाद और ये रूम का तो
दुकान पर है। हाँ तो दुकान पर है।
आपको नहीं लगेगा ये वो सब हर लोग छोटा मोटा थोड़े टाइम के बाद फोन आया बोल रहे शक्ति नहीं भागते तो इसमें नहीं क्या करें मैं कल गुस्से से बोलते हैं ये चीज़ नहीं होगी तो तुम्हारा आदमी है जो तुम करके दे रहे तो इससे भूल जाना लेकिन सर एक चीज है आपने बात की
काम भी नहीं कर रहा हूँ।
बाजू वाले गेट से तो बाहर
मैडम ने हटा दिए मतलब